नमस्कार। कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और अपनी ज़िंदगी का भरपूर आनंद ले रहे होंगे। ज़िंदगी आनंद के लिए, ज़िंदगी खुशियों के लिए है। अब जैसे सर्दी जा रही है, गर्मी की ओर हम बढ़ रहे हैं, बसंत ऋतु की ओर खुश्क हवाएं चलनी शुरू हो जाती हैं। हवा के अंदर अनेक प्रकार के विषाणु आ जाते हैं जो सांस के द्वारा हमारे गले को, कानों को, नाक को खराब करना शुरू कर देते हैं। क्योंकि उत्तर भारत के अंदर अब ये हवाएं चलनी शुरू हो जाती हैं ना, तो इन हवाओं के कारण हमारे फेफड़े, हमारा नाक, हमारा गला और कान, तीनों चारों पे प्रभाव पड़ता है इस हवा का। बहुत सारे लोगों को सूखी खांसी हो जाती है। अनेक प्रकार की बीमारियां हमारे शरीर में आनी शुरू होती हैं, बलगम बढ़नी शुरू हो जाती है। आज इसके लिए हम एक ऐसी चमत्कारी मुद्रा का अभ्यास करेंगे जिसे सूखी खांसी की मुद्रा कहते हैं। ये मुद्रा तो एक है, परंतु 3 मुद्राओं को मिलाकर एक मुद्रा बनती है जी। इसका अभ्यास सुबह या शाम को 10 से लेकर 15 मिनट रोज करें। जो कोई मेडिसिन ले रहे हैं ना, वो लेते रहें आप। और ये ना एक तरह आपको बूस्टर का काम करेंगे ये जो इस मुद्रा के बारे में बता रहा हूँ। क्योंकि इसमें ना 3 मुद्राओं का अभ्यास होता है एक साथ। अब जैसे हम 3 मुद्राओं का अभ्यास करेंगे एक साथ। एक तो होगी सूर्य मुद्रा, दूसरी होगी जल मुद्रा और तीसरी होगी आकाश मुद्रा। इनको लगा के अपने घुटनों पे रख के इस प्रकार बैठ कर लें। लंबे गहरे श्वास लेने हैं। अब जैसे ना जब हम सूर्य मुद्रा का अभ्यास करते हैं, जो हमारे शरीर के अंदर बनती हुई कफ है उसको खत्म करती है। और जब हम जल मुद्रा लगा लेते हैं इसके साथ, फिर वो दोनों मिलकर एक भाप उत्पन्न करते हैं जिससे हमारे गले को आराम मिलता है। हमारे फेफड़े के अंदर जो जमा हुई कफ होती है, बलगम होती है, वो पिघलनी शुरू होती है, खत्म होनी शुरू हो जाती है। जिससे जो गले के अंदर खराश पैदा होती है ना, तो वो जिसे हम सूखी खांसी कहते हैं, वो खत्म हो जाती है। इन तीनों मुद्राओं का अभ्यास एक साथ करने से जो ये वातावरण से जनित गले की खराश, सूखी खांसी, गिरता हुआ नज़ला और बोलते हुए आपके फेफड़े सब ठीक होने शुरू हो जाते हैं। इसका अभ्यास करें अपनी सूखी खांसी, अपने गले की खराश को ठीक करने के लिए। ये ना किसी योग गुरु द्वारा बताई गई बड़ी चमत्कारी मुद्रा है, आजकल के मौसम में की जाने वाली। इसे करना, मुझे बताना कि क्या इसको करने से कोई फ़र्क पड़ा आपको? ज़रूर पड़ेगा फ़र्क, मेरा ऐसा विश्वास है। ये देखो इस प्रकार, ये बस एक ही उंगली आपकी फ्री रहेगी, बाकी सारी उंगलियां व्यस्त। जैसे ये सूर्य मुद्रा नीचे और जल मुद्रा और आकाश मुद्रा। आकाश गले के लिए, जल मुद्रा जल तत्व को संतुलित करती है और सूर्य मुद्रा हमारे अंदर जो कफ बनता है, जो हमारे अंदर सर्दी पैदा होती है, उसको ताप में बदल के उनको ख़त्म करना शुरू कर देती है, बैलेंस करती है उनका, रोग नहीं उत्पन्न होने देती। सूर्य मुद्रा एक ऐसी मुद्रा है, कहते हैं कि ये 200 प्रकार की बीमारियों को अकेली मुद्रा खत्म कर देती है। ये सीधे बैठना होता है, इसमें लंबे गहरे श्वास लेने होते हैं। श्वास लेते समय ध्यान लगाएं, एक वाक्य बोलें कि मेरा रोग दूर हो रहा है, मैं रोगों से मुक्त हो रहा या हो रही हूँ। आप अपने हीलर खुद बनोगे। ये मुद्राओं के अंदर बड़ी एक चमत्कारी शक्ति होती है जो हमें हीलिंग में, जो भी बीमारियां आती हैं उनको ठीक करने में सहायक होती है।
उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक भी करना, शेयर भी करना, मेरे वीडियो को शेयर कर दिया करो, लाइक कर दिया करो, कमेंट किया करो इसके ऊपर। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है ना, मुझे कमेंट करो, आप मुझसे पूछो और मुझे पूछना कि अगला वीडियो कौन सा बनाना है, किस विषय पर बताऊं, आप मुझे बताओगे। जैसे भी आपकी कोई प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए मैं कोई नई चीज़ लेकर आऊं। नमस्कार, धन्यवाद मेरे साथ जुड़ने के लिए। खुश रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें और खुशियाँ बांटते रहें और उस परम पिता परमात्मा का हमेशा धन्यवाद करते रहें जिसने ये सुंदर सी दुनिया हमारे लिए बनाई है। जैसे भी हैं हम बहुत बढ़िया हैं, ऐसी भावना अपने मन के अंदर रखा करो। हे परम पिता परमात्मा, तू जैसा हमारे साथ कर रहा है बहुत बढ़िया कर रहा है। इसमें